यूपी में प्रतिबंधित कोडीन कफ सिरप के मामले में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने सभी 12 आरोपियों की याचिकाएं खारिज कर दी। कफ सिरप कांड के आरोपियों पर एनडीपीएस एक्ट के तहत केस दर्ज है, जो कि हाईकोर्ट ने शैली ट्रेडर्स समेत जौनपुर के मेडिकल शॉप पर दर्ज एफआईआर के मामले में आरोपियों को किसी भी तरह की राहत देने से इनकार कर दिया। इस मामले में डिस्ट्रिक्ट ड्रग इंस्पेक्टर रजत कुमार पांडे ने सरकार के निर्देशों का उल्लंघन कर प्रतिबंधित कफ सिरप बेचने वाले 12 प्रतिष्ठानों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई थी, जिस पर यह कार्रवाई हुई है। कफ सिरप के मामले में फरार चल रहे शुभम जायसवाल समेत सभी आरोपियों की याचिका खारिज होने के बाद अब इन पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है।